Once again, good morning, students. Yesterday there was some problem. Actually, some virus problem was there for the computer, and all my softwares were working very slowly. That was whatever that buffering is there that was occurring. So I think completed all the three videos, and then I came to know that the quality, that it's a video quality, is not good. Means whatever I am showing here, this that was not up to the mark. So again I shoot the videos directly on the mobile, and that's why the number of problems were less. So today it's no problem, there is no problem. We will do lot many problems. So I wanted to show you yesterday this type of problems, that to conducting spherical shells. So we'll directly start with the problem. Two conducting spherical shells are joined by conducting wire and cut after some time when the charge stops flowing. Find out the charge on each sphere after that. So we are provided with two spherical shells. One has a charge minus 3q, and other has a charge plus q. Smaller one has radius r and bigger one has radius capital R, sorry, 2r. Very sorry. Now conducting wire and cut after the okay, it's okay, we'll start solving this. So let us go for the pen and paper. Okay, already I have solved that, because it is too much difficult to write over here, and my fingers, big fingers, you see na, otherwise it's okay, this is okay. So beta, first of all let's concentrate towards this. What happens actually, initially the figure is like this, this is the gear there na, that only it is shown there. देखो बेटा, ये जो है छोटा वाला, उसके ऊपर कितना चार्ज दिया है, q दिया है q, और बड़े वाले के ऊपर 3q दिया है, माइनस 3q दिया है. तो पहले टोटल चार्ज कितना होगा, वॉट विल बी द टोटल चार्ज, टोटल चार्ज विल बी 2q ना, टोटल चार्ज विल बी 2q, ओके, एडिशन ऑफ देम. नाउ वंस the connection is lost, once the connection is lost, okay, here the explanation is given, how that total charge will come 2q, of course it will be minus 2q, total charge will be minus 2q, and how it is coming, that it is given. Now if I will cut them, at first the connection is there, now if I will cut the connection, then what will happen, let us see. This charge, this sphere will have some charge, and this sphere will have some charge. Okay, actually what happens, the radius of this sphere and radius of this sphere, it is having double radius of this, so the charge distribution will also be proportional to radius, and that thereby, as the charge is also distributed according to the radius, I can say that both are having same potential. Concept, just try to get the idea of the concept. What I mean to say, this one has radius r and this one has radius 2r. Now charge whatever will be there deposited on each, okay, that will be different na? Because depending on the surface, the charge will get uniformly distributed. Of course this will have more surface than this, so charge will be different. So now potential, that we are writing the formula for the potential, potential of both will be same. Okay, let's go for doing that. So just now we have considered the potential to be same. Now first we will try to see the potential of first.
यहाँ पे ऊपर में रख देता हूँ आपको. नाउ वाइल कैलकुलेटिंग द पोटेंशियल ऑफ फर्स्ट व्हाट विल डू सी वी वन. फर्स्ट मीन्स दिस, दिस आई हैव कंसिडर एज फर्स्ट एंड दिस आई हैव कंसिडर एज सेकंड. वी वन विल बी के. नाउ आई विल कंसिडर दिस एज सम चार्ज क्यू वन आफ्टर दैट मीन्स आफ्टर कटिंग सी लाइक दिस. सो दिस आई विल कंसिडर क्यू वन. यहाँ पर कितना चार्ज डिपॉजिट हुआ है क्यू वन, तो इसके ऊपर कितना होगा टोटल चार्ज कितना है माइनस टू क्यू, उसमें से क्यू वन चला गया तो ये चार्ज कितना होगा माइनस टू क्यू माइनस क्यू वन इसके ऊपर, इसके ऊपर कितना क्यू वन. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? ओके, तो वी वन, ओके वी वन इन दिस केस विल बी, ये चार्ज को मैंने लिया है क्यू वन और इसको कितना लिया है माइनस टू क्यू माइनस क्यू वन. ओके ये क्यू वन है तो ये दोनों को जोड़ ले के क्यू वन अपॉन टू आर. ओके फर्स्ट रेडियस इज टू आर एंड अनदर वन इज आर. ओके सॉरी आर हाँ बिकॉज आउटर एंड इनर ना, इनर इज क्यू वन ना सो इट विल बी आर. सॉरी बाय मिस्टेक आई शोन यू द सेकेंड वन. ओके सो के क्यू वन अपॉन आर प्लस के इंटू ये वाला जो माइनस टू क्यू माइनस क्यू वन, तो इधर डालना है माइनस टू क्यू माइनस क्यू वन अपॉन इसका रेडियस कितना है टू आर. ये हो गया पोटेंशियल ऑफ इनर. सो इफ यू विल डू द कैलकुलेशन इट विल कम के क्यू वन माइनस टू क्यू अपॉन आर. नाउ वी विल गो फॉर कैलकुलेटिंग द पोटेंशियल ऑफ सेकेंड वन. सेकेंड वन को क्या होगा बेटा, सेकेंड वन का ओके ओके सेकेंड वन के लिए के क्यू वन अपॉन टू आर, मतलब वो उसका रेडियस है ना. हाँ तो उल्टा लेने का होता है सेकेंड वन के लिए, वो आउटर का है ना तो चार्ज कितना इनर का क्यू वन और वो डिस्टेंस कितना उसके साथ आउटर के साथ टू आर, इसलिए के क्यू वन अपॉन टू आर. नाउ ऊपर में चार्ज कितना है माइनस टू क्यू माइनस क्यू वन अपॉन ये डिस्टेंस कितना है इसका ये आर, सो दैट विल बी बिकमिंग वी टू एज के क्यू वन अपॉन टू आर प्लस के इंटू माइनस टू क्यू माइनस क्यू वन अपॉन आर. इसको ऐड किया तो हमें कितना मिलता है माइनस के क्यू अपॉन आर मिलता है एंड फर्स्ट वन वी गॉट के इंटू क्यू वन माइनस टू क्यू अपॉन आर. नाउ वी इक्वेट दैट, सो नाउ इट्स जस्ट मैथमेटिक्स. ओके इफ यू इक्वेट दैट देन यू विल गेट द रिजल्ट टू बी ओके इफ यू इक्वेट दैट माइनस के क्यू अपॉन आर दिस वन विल बी इक्वल टू दैट वन अबव वी सॉल्व ना के, लेट मी शो यू दैट दिस वन के क्यू वन माइनस टू क्यू अपॉन टू आर. ओके दैट इफ यू इक्वेट दैट के विल गो आर आर विल गो टू विल रिमेन दिस माइनस क्यू हियर क्यू माइनस टू क्यू. So if you get then Q1 you will get to be 0. So this is the general result that if first you will connect them and then if you will cut, in this case the potential will be same and as this is Q and this is minus 3Q, depending on that I will get a जीरो चार्ज. ये हो गया चार्ज ऑन इनर स्फीयर. अभी चार्ज ऑन आउटर स्फीयर में कैसे निकालेंगे वो भी देखते हैं. चार्ज ऑन आउटर स्फीयर, चार्ज ऑन आउटर स्फीयर कितना है माइनस टू क्यू माइनस क्यू वन, तो अभी इतना कितना हुआ माइनस टू क्यू माइनस जीरो, तो ये चार्ज कितना बनने वाला है माइनस टू क्यू ही बनने वाला है. सो दैट वॉज द फर्स्ट.
first problem. If you have any problem, any query, then don't hesitate to ask me. I'll go for doing another one. तो यहाँ पे देखो अभी दूसरा वाला है. दूसरे वाले में क्या दिया आपको, टू कंडक्टिंग हॉलो स्पेरिकल शेल्स ऑफ रेडियस आर एंड टू आर कैरी चार्जेस माइनस क्यू एंड प्लस थ्री क्यू रिस्पेक्टिवली. मतलब दिस वन विल बी हैविंग प्लस थ्री क्यू एंड दिस वन विल बी हैविंग माइनस क्यू. हाउ मच चार्ज विल फ्लो इन टू द अर्थ इफ द इनर शेल इज ग्राउंडेड. ये जो है इसको ग्राउंड किया इनर को, तो उसमें से कितना चार्ज अर्थ में जाएगा, दैट हैज बीन आस्क्ड. सो लेट अस स्टार्ट सॉल्विंग द प्रॉब्लम. देखो बेटा क्या होता है, जब हम ये फॉर्मुलेशन करते हैं ऐसा, दिस इज थ्री क्यू एंड इनिशियली दिस इज माइनस क्यू एज गिवन हियर, माइनस क्यू एंड थ्री क्यू. सो व्हेन वी विल ग्राउंड दैट, ओके, फॉर दिस स्फीयर द पोटेंशियल विल बी जीरो, पोटेंशियल विल बिकम जीरो बिकॉज इट विल गो टू द अर्थ ना, एंड फॉर अर्थ वी आर टेकिंग पोटेंशियल टू बी जीरो, सो दैट इज ओवर. नाउ आफ्टर वी अर्थ दैट द चार्ज विल चेंज ना, चार्ज विल नॉट बी माइनस क्यू, अभी वो चेंज हो जाएगा क्योंकि इधर से कुछ चार्ज अर्थ में जाएगा. तो अभी फिर से अपने को टोटल करके कितना चार्ज इसके ऊपर रहता है वो निकालना है. इनिशियली क्यू वन था, आर गेटिंग माई पॉइंट, बाद में कितना बचता है, तो दैट माइनस दिस इफ यू विल डू देन यू विल गेट हाउ मच चार्ज इज गोइंग टू अर्थ. सो पहले जैसे प्रॉब्लम में क्या था वैसे ही सेम करना है, दोनों भी पोटेंशियल को सेम करना है. दिस इज द की नोट इन दिस प्रॉब्लम. When we are cutting them, we have to consider the potential to be same. यहाँ पे क्या खाली फर्क है, जैसे हमने इधर उसको क्या किया है, इनर शेल को ग्राउंडेड किया, इनर शेल को ग्राउंडेड किया, यही प्रॉब्लम है, यही उसमें डिफरेंस है. ओके, नाउ यू सी हियर, नाउ वॉट यू कैन डू इज दैट पोटेंशियल को इक्वेट करो, ये वी वन प्लस वी टू इज इक्वल टू देन हाँ या वी वन विल बी इक्वल टू वी टू. वी वन कितना है अपना, हमने लिया है जीरो, तो वी टू विल बी ऑल्सो जीरो. ये क्या हो रहा है मेरे को दिख नहीं रहा है, छोटा छोटा है ना. फॉर यू पीपल देर इज नो प्रॉब्लम, बट फॉर मी देर आर मेनी स्क्रीन्स आई हैव टू हैंडल, दैट्स वाई स्टिल आई एम नॉट फैमिलियर विद दिस. एक दो दिन में ठीक हो जाएगा, अगर नहीं है तो अपना पहला जैसा था वैसे ही करेंगे, बट वी मस्ट बी अपडेटेड ना एनी हाउ. वन मिनट, वन सेकेंड. ओके, सो इन दैट प्रॉब्लम वी डीड ना, वॉट वी डीड, हाँ सी वी टू विल बी जीरो. अभी वी टू कैसे निकालने का, अगेन इसको देखो, ये जो देखो इसमें क्या है, वी टू निकालने के लिए V1 तो जीरो हो जाएगा, V2 के लिए K, अभी इसके ऊपर X चार्ज ऐसे बोलते हैं हम, एक कौन सा भी X चार्ज है, अभी माइनस क्यू नहीं लेने का है अभी, क्योंकि माइनस क्यू क्या किया था हमने, माइनस क्यू लेने के लिए वो इनिशियली दिया था, वो पहले था इनिशियली था, लेकिन अभी ग्राउंड करने के बाद वो डिफरेंट हो जाएगा, वो माइनस क्यू जाके उसके ऊपर सपोज X चार्ज है अभी, ओके दैट X आई एम टेकिंग हियर. सो वॉट विल डू के एक्स अपॉन आर, पहले वाले का आर प्लस ऊपर वाला कितना था पहले, के थ्री क्यू अपॉन टू आर. यहाँ पे थ्री क्यू क्यों लिया है, क्योंकि इसके ऊपर जो ग्राउंड करने वाले, हम जिसको ग्राउंड करने वाले उसका हम जो चार्ज है वो इधर डायरेक्टली नहीं ले लेंगे. Whatever is charge initially given, that we will use. So K into X upon R will be equal to K into 3Q upon R. Sorry, not equal to, sorry.
के एक्स अपॉन आर प्लस के इंटू थ्री क्यू अपॉन आर इक्वल टू ज़ीरो। तो अभी इसमें आप इसको इक्वेट किया तो क्या बन जाएगा, के एक्स अपॉन आर ये इधर जाएगा, ओके। तो आपको एक्स कितना मिलेगा, माइनस थ्री क्यू अपॉन आर। ना डाउन साइड यू सी, ओके। तो आपने को कितना मिल गया, माइनस थ्री क्यू अपॉन आर मिल गया। अभी क्या होता है, ओरिजिनली कितना था चार्ज, था माइनस क्यू, यहाँ पे माइनस होना चाहिए, ओरिजिनली उसके ऊपर चार्ज था माइनस क्यू, ओके। अभी कितना बन गया है, फाइनली माइनस थ्री क्यू बाई टू, ओके। आर गेटिंग माई पॉइंट? तो दोनों भी मेथड से कर सकते हैं, अपना न्यू चार्ज, ये भी माइनस में है ना, इसलिए न्यू चार्ज पहले लेता हूँ, वैसे तो वही माइनस आएगा ना बाद में, माइनस मतलब वो उतना चला गया। तो न्यू चार्ज माइनस ओल्ड चार्ज, अभी न्यू चार्ज कितना है, माइनस थ्री क्यू बाई टू, ओल्ड चार्ज कितना है, माइनस क्यू, उसको माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो माइनस क्यू बाई टू, माइनस थ्री क्यू बाई टू प्लस क्यू, सो इट विल बी माइनस थ्री क्यू, टू इंटू क्यू टू क्यू प्लस टू क्यू अपॉन टू, तो द चार्ज रिमेनिंग विल बी माइनस क्यू बाई टू। दैट्स ऑल, थैंक्स अ लॉट, स्टिल आई विल ट्राई टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ द वीडियो, ऑल्सो द क्वालिटी ऑफ द प्रॉब्लम्स। आई होप यू विल अंडरस्टैंड दैट, विल गो फॉर द नेक्स्ट वीडियो इन सम टाइम, ओके, थैंक यू।